दोस्तों, आपने बारिश से पहले या बारिश के दौरान आसमान में बिजली चमकती हुई जरूर देखी होगी। अक्सर ही जब आसमान में बादल छा जाते हैं और तेज हवा चलती है तो बिजली चमकती हुई देखी जाती है। आओ जाने कि बिजली चमकती क्यों है। बादलों में नमी होती है। यह नमी बादलों में जल के बहुत बारीक कणों के रूप में होती है। हवा और पानी के बारीक कणों के बीच घर्षण पैदा होती है और तब बिजली पैदा होती है। पानी के कण तब चार्ज हो जाते हैं। बादलों के कुछ समूह नेगेटिव और पॉजिटिव चार्ज होते हैं। पॉजिटिव एंड नेगेटिव चार्ज बादल जब एक दूसरे के पास आते हैं तो टकराने से हाई वोल्ट की एनर्जी डेवलप करते हैं। इलेक्ट्रिसिटी डेवलप होने पर रोशनी की तेज चमक पैदा होती है। आसमान में ये चमक 2 से 3 किलोमीटर की ऊंचाई में पैदा होती है। इससे हमें बादल के गरजने की आवाज भी आती है। बिजली और गरज के बीच गहरा रिश्ता है। दोस्तों, अब आसमानी बिजली से कैसे बचा जाए ये जानने से पहले आप वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं। मानसून के मौसम में बिजली चमकना आम बात होती है, पर किसी के ऊपर बिजली गिरना बहुत बड़े हादसे का कारण बन जाती है। इससे बचने के लिए आप इन सावधानियों को बरत सकते हैं। सबसे पहले, आंधी तूफान आते ही बिजली से चलने वाली सभी चीजों को ऑफ कर दे, जैसे टीवी, रेडियो, फ्रिज एक्सेट्रा। हो सके तो उस वक्त मोबाइल का यूज ना करें। नंगे पैर फर्श या जमीन पर ना चले, पेड़ के नीचे या उसके आसपास ना जाए और हो सके तो सभी बिजली वाली चीजों से दूर रहे। दोस्तों, आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना।